हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। वेलकम बैक आपण मानकर मो चैनल सी विथ मी फ्रेंड्स। आज आम आसीचु हरिशंकर। यू आप गंधमार्दन पर्वत देखिपे से पर्वतटी हूँ गंधमार्दन पर्वत। आम हरिशंकर आज आसचु फैमिली और रिलेटिव सब मिसी। हरिशंकर नियरेस्ट सिटी हूँ भवानीपाटना और बलांगीर। आपण मैंने से बस रे आसीपारे। आउ नियरेस्ट रेलवे स्टेशन रहिबो हरिशंकर रोड, जहाँकि एठू 33 किलोमीटर दूर रे। आउ एयरपोर्ट भुवनेश्वर एयरपोर्ट रहिबो। एबे आसी आम मंदिर पाखापाखि पहुँचलु। एठार आपण हरिशंकर मंदिर दर्शन करें, गंधमार्दन पर्वतर सुंदरता देखिपारे, आ वाटरफॉल मजा नहीं पारे। गंधमार्दन पर्वतर आमर एपट साइड रहिबो हरिशंकर टेम्पल, आ आरपट साइड रहिबो नृसिंहनाथ टेम्पल, जहाँकि एठू 70 किलोमीटर दूर रे अछि। हरिशंकर टेम्पल गोटे हिस्ट्री अच्छी। 1400 शताब्दी रे चौहान डायनास्टी राजा माने यही मंदिर विषय प्रथम जानवा पाइथिले। चौहान वंशर राजा माने ही मंदिर निर्माण करथिले। हरिशंकर टेम्पल आमर गंधमार्दन पाददेश अवस्थित अटे। यही जगह उभय शिव और हरि पूजा पाती, से अनुसार यार ना हरिशंकर होइछि। हरिशंकर विषय मो स्कूल बही रे पढ़ी, सेबुठ मोर इच्छा था हरिशंकर आसवाक। आज से इच्छा पूर्ण होइछि। दूर से झरणा देखिपे, मंदिर दर्शन कलापर से झरणा पाखु जीवा। मंदिर टी बहुत नीट एंड क्लीन अच्छी, जोटा देखि भल लगिला। एठार मंदिर भितर को जीवाई धाड़ी आरंभ होला। लाइन रे रही मंदिर दर्शन करने आ भीतर को फोन अलाउ नुह। दर्शन सारी आम आगू को बढ़लु। राइट साइड देखुवे जोटा शॉपिंग मॉल अच्छी, आम फेरला बेले करवा। एबे आम लेफ्ट साइड चलू झरणा आड़ को। चलु जीवा झरणा आड़ को। आ झरणा बहुत नीट एंड क्लीन, बहुत भल पानी। आई लव हरिशंकर। एटा गोटे सेल्फी पॉइंट। एट लोक मैंने सेल्फी फोटो उठाती, सेल्फी नियंती। देखो लोक मैंने केते आराम से मजार गाधौचंदी, झरणा पानी रो मजा नौचंदी। आम ऊपर को चलू से झरणार उत्पत्ति स्थली जो झरणाटी बाहरी।
should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. ରାମାୟଣ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ଚେତା ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲା, ହନୁମାନ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ନେଇକି ଯାଉଥିଲେ, ତାର କିଛି ଅଂଶ ଏଠି ପଡ଼ିଯାଇଥିଲା। ଏଇ ଯେଉଁ ପଥରର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏଇ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚରର ପଥର ଶ୍ରୀଲଙ୍କାରେ ଦେଖାଯାଉଛି। ତ ଏଇଠୁ ରାମାୟଣର ପ୍ରୁଫ୍ ବି ମିଳୁଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ଉପରକୁ ଯିବା। ମଝିରେ ମଝିରେ ଆମକୁ ନେଚର ସହ ନିଜକୁ କନେକ୍ଟ କରିବା କଥା, ସୋ ଆମେ ନିଜକୁ ପୁଣି ରିଚାର୍ଜ କରିପାରିବା, ରିଫ୍ରେଶ। এই ଜାଗାଟି ବହୁତ ଶାନ୍ତ ଅଛି। ମୋ ୱାଇଫ୍ ଚାଲିଲେ ଝରଣା ପାଣିର ମଜା ନେବା ପାଇଁ। ୟାପରେ ଆମେ ଏବେ ବାହାରି ଗଲୁ ସପିଂ ପାଇଁ। ଆମେ ହରିଶଙ୍କର ପରେ ବାହାରିଲୁ ନୃସିଂହନାଥ, ଯାହାକି ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍ରେ ଆସିବ। ପୁଣି ମିଶିକି ଦେଖିବା।